एक हरे भरे जंगल में एक चूहा और एक खरगोश रहते थे। खरगोश बहुत तेज दौड़ता था और अपनी फुर्ती पर घमंड करता था। वह अक्सर चूहे का मजाक उड़ाता। चूहा शांत और समझदार था। एक दिन जंगल में आग लग गई। खरगोश घबरा गया और सही रास्ता भूल गया। चूहे ने अपनी सूझबूझ से छोटे छोटे रास्तों से सुरक्षित जगह ढूंढ ली और खरगोश को भी वहीं ले गया। खरगोश को समझ आया कि सिर्फ ताकत नहीं, बुद्धि और धैर्य भी जरूरी होते हैं। उसने चूहे से माफी मांगी और दोनों अच्छे दोस्त बन गए।